हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम आए अजमेर राजस्थान के अंदर तिरुपति गोट फार्म के अंदर। मिलते हैं तिरुपति गोट फार्म के ओनर से और बातचीत करते हैं आज अपने इसके लिए क्या नया लौट आया है, क्या उनके पास में जानकारी देने वाले। नमस्कार जी भाई। नमस्ते भैया। सबसे पहले आप अपना एक बार लोकेशन शेयर कर दीजिए। भैया अपना लोकेशन रहेगा राजस्थान किशनगढ़, अजमेर से किशनगढ़ से 15 किलोमीटर सिलोरा रोड है, छोटे उदयपुर गांव के अंदर अपना फार्म है। अच्छा, अजमेर राजस्थान से किशनगढ़ के अंदर छोटे उदयपुर के अंदर फार्म है इनका। यस भैया, यस। तिरुपति गोट फार्म। तिरुपति गोट फार्म। तो तिरुपति भाई, आज आप अपने व्यूअर्स के लिए क्या लेके आए हैं? कौन सी वैरायटी के अंदर माल है, कितनी वैरायटी के अंदर माल है, कौन कौन सी नस्ल के अंदर है, वो थोड़ी जानकारी दे दीजिए हमको एक बार। जी अपना काम है 7 ब्रीड के ऊपर है और अभी आ रखा है सावत का माल, बेस्ट क्वालिटी उस्मानाबादी गोट है। इनकी बॉडी वेट की बात करूँ तो मैं 20 से लेके 25 केजी इनका बॉडी वेट है और ये ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट करा के देता हूँ मैं। तेलंगाना, कर्नाटका, तमिलनाडु, ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट, भारत के किसी भी कोने से आओ और मात्र 220 रुपए किलो से ये माल लेके जाओ, साउथ का माल। अच्छा, साउथ का माल है, वेस्ट बंगाल, ब्लैक कलर में, ओनली फॉर यस सर। 220 रुपए केजी, ऑल इंडिया में ट्रांसपोर्ट करवा के देंगे। ये देखो इनकी क्वालिटी की बात करूँ, बिल्कुल अच्छा, छोटे कान में बिल्कुल क्वालिटी वाला नगीन है बच्चा। अच्छा, साउथ के अंदर वैसे भी ब्लैक के अंदर छोटे कान चलते हैं, पूरे स्मॉल कान के अंदर। कितने पीस का लोट है भाई ये? अभी अपने पास है 80 पीस का लोट है और ये जा रहा है महाराष्ट्र जा रही है। यस सर। आज 22 फरवरी 2026 का ये नया लोट है हमारे पास। तो ब्लैक पूरा माल साउथ का है, पूरा माल। तो और इसके अंदर 1-2 पीस सैंपल के लिए सिरोही का भी जा रहा है। अच्छा, तो तिरुपति भाई आप ये थोड़ी जानकारी दे दीजिए अपने व्यूअर्स को। अगर कोई कटिंग ले तो कटिंग और फार्मिंग दोनों की रेट सेम रहने वाली है या अलग अलग रहने वाली है? सर फार्मिंग का माल रहेगा 250 रुपए किलो से। अच्छा, फार्मिंग का 250, कटिंग का 220 रुपए। यस सर। और आप कुर्बानी में जैसे बकरा ईद की कुर्बानी हो गई, बड़ी फीमेल हो गई, प्रेग्नेंट फीमेल बच्चे वाली, तो उनमें भी आप डीलिंग करते हो? यस सर, अपना 7 ब्रीड पे और कुर्बानी के लिए भी अपने पास बकरे मिल जाएंगे 60 से लेके 120 केजी तक। उनकी रेट प्राइस रहेगी सर 350 रुपए किलो के हिसाब से होगा वो माल। अच्छा जी, ये देख सकते हो भैया, एकदम बेस्ट क्वालिटी है। ब्लैक, ओनली फॉर ब्लैक गोट है। 4-5 पीस है जो अजमेरी गुजरी सिरोही के, वो सैंपल के लिए जा रहा है। ये पूरा माल महाराष्ट्र जा रहा है 22 तारीख को। आज देख सकते हो तिरुपति गोट फार्म से तिरुपति भाई ने अपना लोकेशन शेयर कर ही दिया। एक बार मैं वापस से लोकेशन शेयर कर देता हूँ। इनकी लोकेशन रहने वाले अजमेर राजस्थान, अजमेर रेलवे स्टेशन से 15 किलोमीटर दूर, किशनगढ़ से भी 15 किलोमीटर दूर, दोनों के बीच के अंदर गाँव पड़ता है छोटा उदयपुर। वहाँ पे इनका गोट फार्म है, तिरुपति गोट फार्म। इनका ओल ब्रीड के अंदर काम है, अजमेरी, गुजरी, सिरोही, सोजत, कोटा, तोतापुरी। बाकी आप प्रेग्नेंट फीमेल लेना चाहते हो, प्रेग्नेंट फीमेल दे देंगे आपको। कुर्बानी का माल भी लेना चाहते हो तो कुर्बानी का माल भी ये रखते हैं। सिर्फ वगैरह ओल ब्रीड के अंदर काम है इनका, गोट के अंदर। ठीक है दोस्तों, हमारे वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।